Hi, this is Shreyas Tharpathy. You're watching us on Filmy Meets. ये कहानी सुनी, I was like, I just want to be part of this story. It was so beautiful and also Shivji, I'm a huge Shiv bhakt, you know. And when he said he's making this film, Love You Shankar, I was like, there's no way that I'm not doing. For our future generation to have the same kind of energy and faith and भगवान है, शिवजी है या हनुमान जी है, प्रभु राम है, तो भगवान है जो कुछ ना कुछ करके हमें उसमें से बाहर निकालेंगे। I'm telling you, I'm carrying a speaker. Speaker मंगाओ। अजीत, मेरा speaker लेके आओ। Music लगाओ। Background sound always. But better now, thanks to the Almighty and thanks to everybody's good wishes and blessings and prayers. A little better. We are trying to be a little more careful about our. I think that is most important. Yeah. You know, health is wealth. अगर health आपकी ठीक है, तो सब Okay. Hi guys, welcome to Filmy Beat. This is Murtaza Iqbal and today I am with two actors जो है तो adults but आ रहे cute सी children's film लेके. Well, I'm talking about none other than Shreyas and Tanisha who is here with us today. We're going to watch them in a movie called Love You Shankar. First of all, I would like to start by asking this कि ये ना जो kids film का एक genre रहता था जो हमें holiday के time पे मिल जाता था, ये बहुत बंद हो गया था बीच में. Now it's coming back and when I saw that it's from the director of My Friend Ganesha, मैं खुद बचपन में चले गया था. So how was it to be a part of a film like this? Now you want. I think जैसे हमने पहले भी कहा है कि it's the story. You know, the moment मैंने ये कहानी सुनी, I was like, I just want to be part of this story. It was so beautiful and also Shivji, I'm a huge Shiv bhakt, you know. And when he said he's making this film Love You Shankar, I was like, there's no way that I'm not doing it. And it just kind of seamlessly happened, you know, that like when I saw it, I was like, oh my god, you know, the idea of a baby Shankar and the lines, the dialogues in the film, you know, the way that it's structured, it was like, you know, there are, as a filmy bachcha, there are certain projects you want to be a part of. Yeah. And this was one of them. I was like, it doesn't matter, this is that project that needs to be made and it needs to be out there for all our kids to see and enjoy. Yeah, very rightly, you know what she said, that it's one of those films which we felt, even I felt, that it needs to be made. And like you said, that we've grown up watching, whether it is My Friend Ganesha or Chota Chetan. Yeah. You know, we used to love those films. Yeah. Not that those films didn't have their faults, but still there's something magical about those films. And I think that is the same thing that applies to Love You Shankar also, because there is a very strong element of faith, which I think, you know, we try to imbibe it in kids. So, and film and storytelling and drama is one of the best ways of doing that, right? So, for our future generation to have the same kind of energy and faith and belief, ki nahi yaar, matlab problems aate hai, sankat aate hai, lekin Bhagwan hai, Shivji hai, ya हनुमान जी है, प्रभु राम है, तो भगवान है जो कुछ ना कुछ करके हमें उसमें से बाहर निकालेंगे. सो इट इज दैट फिल्म अबाउट फेथ एंड आई रियली लाइक द स्टोरी. एंड लाइक शी सेड दैट इट वाज कमिंग फ्रॉम राजीव, हु हैज ऑलरेडी डन माय फ्रेंड गणेशा, सो ही नोज, ही अंडरस्टैंड्स द किड्स साइकी. यू नो, व्हेन इन फैक्ट ही शॉट एंड देन व्हेन आई सॉ द फिल्म, सो आई देयर आर सर्टेन थिंग्स व्हिच आई आस्क्ड हिम कि राजीव ये लगता है मतलब ओके रहे. बोले सर बच्चे इससे जितना रिलेट करेंगे ना उतना और कोई नहीं करेगा. सो ही अंडरस्टैंड्स देयर साइकी, ही अंडरस्टैंड्स कि बच्चों को क्या अच्छा लगेगा, वो किस चीज कितना कहाँ स्लो होना चाहिए, कहाँ पेस पकड़ना चाहिए. एंड आई थिंक दैट इज द बेस्ट थिंग अबाउट वर्किंग विद हिम ऑन अ फिल्म लाइक दिस. बट आई आल्सो वांट टू ऐड दैट यू नो दिस होल लाइक व्हाट ही सेड, देयर्स छोटा भीम, देयर्स यू नो माय फ्रेंड गणेशा, एंड देन टू ब्रिंग शिवजी, दैट्स जस्ट सच अ you know, personality, massive, and in an you know, avatar like this, in an avatar like this, and also to bring it to relatable for children, and the way he says, "Jaise bhakt, waisa Bhagwan," it's just so beautifully the line, and that's so true. And if you see in the film also, and in all our scriptures, and like he said, it's about faith. God is never giving you answers. He's always making you find, by asking you the right questions, he's always allowing you to find it within yourself. Yeah. And that's what they've done so beautifully in the film also, with the two, when the interaction between the child and, you know, baby Shiv. So it's just stunning. Achha kaha Tanisha ne, you know, because Shivji, he always
known him and known yeah we have whatever we have seen him also in the screen yeah, yeah. He's always very larger than life and Shivji, but to see Shivji like this, yeah, you know, for kids also to immediately relate ki ye to mere bhagwan, ye to mere jaise hai, mere dost, you know, so that feeling is very important. Tanisha, were you a bit surprised? Because if I'm not wrong, this is the most de-glam role that you have done, whatever, I can see it. No, alo, Sarkar. Sab log Sarkar ko bhool gaye. Sarkar mein maine bilkul makeup nahi pehna hai. Sarkar ko koi nahi bhool sakta, Sarkar. Govinda, Govinda, Govinda. Because I think kind of the popularly you are known as, I mean, main to abhi aapko dekhi bhi dimaag mein kya chal raha hai, halla re. So how is I'm telling you, I'm carrying a speaker. Speaker mangao. Ajit, mera speaker leke aao. Music lagao. Background sound always. It's got to keep going with me everywhere. Yes, so because you know when you do such kind of roles, do you feel happy? Okay, wo cheez image hai aapki, usko tod ke bhi aapko filmmakers offer kar rahe hain. नहीं, ऑफ कोर्स मैं बहुत खुश थी जब ही उन्होंने मुझे ये ऑफर की, एंड आई वाज लाइक या डेफिनेटली, एंड आई नेवर, मैं कभी हिचकिचाती नहीं फ्रॉम टेकिंग अ चांस और यू नो ट्राइंग समथिंग न्यू. आई इनफैक्ट आई लव दैट, आई लव ट्राइंग समथिंग न्यू, आई लव गोइंग आउट ऑफ माय कंफर्ट जोन एंड बीइंग यू नो लाइक आई हैव जस्ट डन झलक कंप्लीटली आउट ऑफ माय कंफर्ट जोन. So आई थिंक दैट्स जस्ट द पर्सनैलिटी दैट आई एम. आई लाइक टू बी पुश्ड, आई लाइक टू बी यू नो चैलेंज्ड. So yeah, I love it. Go ahead, offer me more things that I can, you know, break the glass ceiling, crash the floor, break a few things around me. Correct. You know, of course, today we live in an era of social media, जहाँ पे religion को लेके ना लोग बहुत sensitive होते हैं. So when you do a movie like this, where of course religion is a part of it, before signing it, is there any hesitation यार कहीं कुछ 0.1% भी गलत हो गया तो you know social media trolling ये सब बहुत easily हो जाएगा. I can't think like that. Honestly, as an actor, I don't think like that. I refuse to think like that. मैं ऐसे सोचती हूँ कि आप अगर ऐसे सोचोगे ना तो वही होगा. हम वो बोल के फिर कर नहीं सकते. You know, like you can't follow. So I refuse to think like that. I believe, in fact, मेरा तो opposite था. The moment I said Shankar है, you know, they said it's about Shivji. I was like eyes closed because I'm a huge Shiv bhakt, and I was eyes closed. I just told my girl, I was like, I don't care what my role is. I don't care what, how many days. It doesn't matter. Just say yes. Say yes to everything. So I did it because of the faith. It was like the opposite of what you're saying. So I don't know about shares. No, see, I mean, as actors, definitely your religion is a very personal thing, right? What you follow, what you believe in. So, but when you're in front of screen, you are that character. तो वो कैरेक्टर क्या बिलीव करता है, कैसे बिलीव करता है, इट कम्प्लीटली डिपेंड्स ऑन दैट. दैट इज नंबर वन. एंड सेकंड, आई थिंक यू नो क्या कहते हैं, जैसे शिट, आई जस्ट लॉस्ट माय ट्रेन ऑफ थॉट. जब याद आएगा मैं बोलूंगा, बट इट वॉज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग दैट आई वांटेड टू से कि पर्सनली so you're the character on screen basically. Yeah, you're see how always... in terms of mistakes, yeah. Hmm. You know, to bhagwan hum nahi hai na, hum to insaan hai, to obviously kahin na kahin kuch na kuch galtiyan hui hogi, you know, but iska matlab ye nahi hai ki wo intentionally kiye, unless wo koi bura character koi insaan play kar raha hai aur wo let's say bhagwan ko galiyan de raha hai ya kuch galat salat bol raha hai, to wo character hi waisa hai jisko saza milegi nahi milegi hum film pe dekh lenge. बट हम जो अदरवाइज दिखाने की कोशिश करते हैं वो इंटेंशन किसी का नहीं होता कि भाई हम कुछ गलत करें. कभी कभी एक फ्लो में हम चल रहे होते हैं, कुछ चीजें एक्टर इम्प्रोवाइज करता है, ऑन द स्पॉट बोल देता है, एंड देन समटाइम्स यू रियलाइज अरे नहीं यार, मतलब ये इंटेंशन नहीं था मेरा, बट शायद वो गलत सुनाई दिया जो उस वक्त शूट करते वक्त नहीं लगा, यू नो. सो आई थिंक, बट अगेन बिकॉज इफ यू आर नॉट इंटेंशनली डूइंग इट, यू टेंड टू अपोलोजाइज फॉर इट. And you also get to know कि भाई अच्छा ये नहीं करना है, this is an area which we need to be careful. जो हम करते हैं तो आगे वाली generation या आगे कोई करे तो then they are careful about it. So गलतियाँ तो होंगी, you know, it's a film, and because like I said, we are not God, so we are humans. You will commit mistakes, but as long as you don't do it intentionally and you are apologetic. Also, I think because we make films for such a large section of the audience. Yeah, yeah, it's just such a large section of the audience, और इतने सारे लोग देख रहे हैं, कहीं ना कहीं कोई तो misinterpret करेगा.
आप सबके सेंसिबिलिटीज को हैप्पी नहीं रख सकते, फिर भी आप कोशिश फिर भी हम कोशिश करते हैं कि कहीं हर्ट ना करें, एग्जैक्टली कोशिश वही रहती है। एंड आई थिंक अगर किसी ने ठान लिया कि भाई नहीं आपने तो गलत ही किया है, मैं गलत ही बोल रहा हूं, तो आप कुछ नहीं करते। सो आई थिंक बिकॉज़ इंडिया इतनी लार्ज है, यू नो, एंड वी हैव सो मेनी, एंड आई लव नॉट ओनली इंडिया बट इंटरनेशनली ऑल ओवर द वर्ल्ड सो मेनी पीपल वॉच बॉलीवुड, लव बॉलीवुड एंड लव आवर इंडियन फिल्म इंडस्ट्री। कि आई थिंक दे हैव टू रियलाइज, आई थिंक हमको यू नो बहुत बुरा नाम मिलता है एज एक्टर्स समटाइम्स, क्योंकि उनको रियलाइजेशन नहीं होता है कि हम प्यार से बनाते हैं, हम जो भी बनाते हैं ना, हम खराब, कोई ऐसे नहीं जाता है खराब पिक्चर बनाने के लिए, कोई नहीं जाता है किसी के आज नहीं पिक्चर शुरू होने के बाद बोला है लेकिन कभी कभी टू बी ऑनेस्ट पिक्चर शुरू होने के बाद हमने सोचा है कि चलो आज खराब पिक्चर में जाके काम करते हैं, बोलूंगी नहीं कौन से बट सोचा है, बट व्हाट आई एम सेइंग इज हम ऐसे नहीं सोचते हैं कि हम कुछ यू नो खराब बनाना चाहते हैं या किसी के, कौन सोचता है, हम तो सोचते हैं कि हम सबसे, सब जो बॉलीवुड में फिल्म्स बनाते हैं ना वो सोचते हैं आई एम मेकिंग द बेस्ट फिल्म एवर, आई एम मेकिंग द बेस्ट फिल्म एवर एंड आई एम गोइंग टू एंटरटेन पीपल, दैट इज व्हाट वी, हम सारे एक्टर्स उसके साथ आते हैं बिकॉज ऑफ सोशल मीडिया एंड बिकॉज ऑफ you know, yeah. because of, सब लोग you know, हमारे personal lives को हमारे characters के साथ mix कर रहे हैं, अरे ये personal life में ये सब करती है, फिर screen पे ये सब कैसे कर सकती है, क्योंकि मैं वो character नहीं हूँ, and it is unfair कि आप सोचते हो कि मैं सिर्फ वो character हूँ, क्योंकि मैं कल कोई और character play कर सकती हूँ, जैसे आपने अभी कहा, आपको लगता है कि हल्ला रे play होना चाहिए, लेकिन लव यू शंकर अगर चल गई और आपको मेरा ये किरदार अच्छा लगा तो कल आप बोलोगे नहीं आप सिर्फ मम्मी के रोल्स कीजिए, लेकिन एज एन एक्टर ये मेरे लिए बहुत अनफेयर है, एंड एज अ पर्सन मेरे लिए अनफेयर है जब आप मेरे पर्सनल लाइफ को लेकर मेरे कैरेक्टर्स के ऊपर दोष देते हो या कमेंट्स देते हो या बोलते हो कि यू नो टुमारो से श्रेयस प्लेज अ नेगेटिव कैरेक्टर इन सम फिल्म एंड वो लोगों को यू नो गालियाँ दे रहे हैं, अरे तुमने तो पंडित जी प्ले किया, तुम अभी गाली कैसे कर सकते हो, यू नो तो लोगों का काम है बोलना, लेकिन आई फील अभी एक टाइम आ गया है लोग फेड अप हो गए हैं सोशल मीडिया से एंड फेड अप हो गए हैं ये नेगेटिविटी लेकर जो घूम रहे हैं स्पेशली अगेंस्ट बॉलीवुड, एंड आई हैव टू स्पीक अप क्योंकि आई एम अ बॉलीवुड बेबी, यू नो, एंड इफ देर इज एनीथिंग लाइक इन एंड आर फिल्म इज अ मेड विथ प्योर इंटेंशंस विथ लव, ये जो लव यू शंकर फिल्म है हम एक कहानी दिखाना चाहते हैं और you know it's about bringing children, making children happy, and like you said bahut kam children's films aa rahe hain, to 19 april ko jaake theaters mein hamari picture dekhi correct, you know, two decades in the industry for both of you, more than that, oh god don't do that, I'm only 25 keep quiet, so maybe you made your debut at 5 25 till I die suddenly you realize you've been2 decades in the industry, how do you see the change that has happened? डेफिनेटली आई थिंक देयर हैज बीन अ बिग चेंज, बहुत ज़्यादा चेंज हुआ है इस 5 सालों में, स्पेशली सिंस कोविड, एंड जो कोविड के बाद जो असर पड़ा है हमारे इंडस्ट्री को, बहुत बुरा असर पड़ा है, दैट्स व्हाट आई सेड, ये सोशल मीडिया की वजह से, ये नेगेटिविटी की वजह से, यू नो बॉलीवुड बैशिंग बहुत चल रही है आउट देयर, एंड लोग भूल गए हैं कि
बॉलीवुड ने उन्हें बहुत सारा प्यार दिया है और बहुत सारी खुशी दी है, एंड लोग ऐसे बिहेव कर रहे हैं कि बॉलीवुड ने हमें कुछ नहीं दिया है, मगर हमारा हमारे बॉलीवुड अभी हमारे कल्चर का हिस्सा है. यू नो, आप जैसे साड़ी ड्रेप कर रहे हो, आप करीना के जैसे साड़ी ड्रेप कर रहे हो, आप कृति के जैसे लहंगा पहनना चाहते हो, यू आर नॉट जस्ट ड्रेसिंग बट यू आर ऑल्सो लुकिंग, मेकअप, हेयर, एवरीथिंग, यू आर ट्राइंग टू एम्यूलेट योर स्टार्स. और पहले जीनत अमान थी, पहले मम्मी थी, पहले काजोल थी, आप वैसे बहू बनना चाहते थे जैसे काजल ने कभी खुशी कभी गम में किरदार निभाया है, आप वैसे पत्नी बनना चाहते थे. तो वी हैव इन्फॉर्म्ड अ लॉट ऑफ आर कल्चर एंड लोगों ने ये सब भूल के सब बॉलीवुड बैशिंग चालू हो गया है. तो आई वुड जस्ट से दैट, यू नो, आई मीन फॉर मी आई वुड से दिस बीन अ बिग चेंज एंड आई विश एंड प्रे. ओटीटी बहुत अच्छा चल रहा है एंड ऑल दैट एंड इट्स ग्रेट, बट लोगों को थिएटर्स में जाना जाने का वो मजा वो भूल गए, जो पॉपकॉर्न खा के फैमिली के साथ बैठ के साथ में एक साथ. ओटीटी इज एन इंडिविजुअल वॉचिंग, ये सब खुद के लिए करो, लेकिन फैमिली के साथ जाके, जैसे श्रेयस मुझे और उसकी फैमिली के साथ लेके जाने वाला है, पूरी फैमिली के साथ लेके जाके पॉपकॉर्न खिलाने वाला है, मुझे क्योंकि फिर याद है वो श्रेयस तो शादीशुदा है. नहीं, आई रिमेंबर्ड, बट आई वाज लाइक, यू नो, सो गो, ये बच्चों को लेके जाओ, पॉपकॉर्न देखो और लव यू शंकर देखो, दैट्स द आइडिया. करेक्ट, यू नो, एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट कि जब भी आज तक इफ यू लुक एट द हिस्ट्री, जब भी कोई स्टेट पे कंट्री पे प्रॉब्लम आया, हिंदी फिल्म इंडस्ट्री हैज ऑलवेज बीन वन ऑफ द फर्स्ट पर्सन्स टू कम आउट एंड सपोर्ट ऑफ पीपल, टू हेल्प देम, टू केयर फॉर देम, टू डू व्हाटएवर पॉसिबल फ्रॉम देयर एंड. हिंदी फिल्म इंडस्ट्री का सबको ऐसा लगता है कि हमने वो जो मनी प्लांट्स हमारे घर में होते हैं वो एक्चुअल मनी के होते हैं. सबको ऐसा लगता है कि पता नहीं फिल्में करते हैं, मतलब हम पता नहीं कितने पैसे कमा लेते हैं. ओके, तो कुछ भी हो जाए इनको तो देना ही पड़ेगा, तो चलो देना पड़ेगा भाई, हम देते ही है आपके बिना बताए. हिंदी फिल्म इंडस्ट्री पहले से, हिंदी फिल्म इंडस्ट्री नहीं, सारी फिल्म इंडस्ट्री पहले से आके सपोर्ट करती, हेल्प करती, दैट इज पॉइंट नंबर वन. लेकिन भाई इतना बिकॉज वी डोंट से एनीथिंग, इतने सॉफ्ट टारगेट बन गए हम लोग कि कोई भी उठता है और मतलब बकवास शुरू कर देता है. सो दैट इज समथिंग विच पर्सनली वी फील हम लोग का ना एक ऐसा एटीट्यूड हो गया है कि क्या ध्यान देना है, हम अपना काम करेंगे और हम ईमानदारी से अपना काम करते हैं. लाइक शी सेड, वीव बीन एंटरटेनिंग पीपल, हम मरे जा रहे हैं लोगों को एंटरटेन करने के लिए. हम सोचते हैं कि मैं और क्या करूँ. आज बड़े मियाँ छोटे मियाँ हो या मैदान हो या गोलमाल हो या हाउसफुल हो, एवरी डायरेक्टर प्रोड्यूसर एक्टर्स थिंकिंग ओनली वन थिंग कि मैं और क्या करूँगा जिससे लोग हंसेंगे, लोग खुश होंगे, लोग मजा करके घर जाएंगे. सो आई थिंक जब वो इंटेंशन है तो इतना बैशिंग मत करो यार. ठीक है, जस्ट बिकॉज यूर पब्लिक फिगर्स देयर आउट देयर, तो मतलब हर चीज पे आप हमें बोलते जाओगे. नॉट डन. नो, एंड आई सी इट इन माय फैमिली, यू नो, टूट के कम, यू नो, टू डू एक्शन इज नॉट इजी. करेक्ट, एंड लाइक यू गेट हर्ट, लाइक समटाइम्स लग जाता है एंड यू स्टिल हैव टू डू एक्शन द नेक्स्ट डे. इट्स नॉट इजी. या एग्जैक्टली, काम करते हैं, कुछ भी हो जाए, द वर्क स्टिल गोस ऑन. बच्चों से दूर है तो भी काम करते हैं. सो आई थिंक, सो या, देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स, बट वी डोंट कीप टॉकिंग अबाउट इट. बट दैट डजंट मीन दैट वी डोंट गो थ्रू. सो वी वांट द इंडस्ट्री टू नाउ चेंज फॉर द बेटर. वी वांट आवर ऑडियंस, दैट हैज हैपेंड इन टर्म्स ऑफ स्टोरी टेलिंग, ऑब्वियसली, यू नो, पहले जैसी फिल्में बनती थी उसके बाद में एक रियलिस्टिक वाला जोन आ गया, फिर बीच में कॉमेडी का दौर आ गया, देन मल्टी स्टार और कॉमेडीज वर बीइंग मेड. तो अलग अलग दौर आते गए, फिर वो चेंज होता गया. नाउ वी आर बैक टू, you know, the old classics and masala films is what people really want. And you know, in this one, for that matter, Love You Shankar is a mixture of a children's film and a masala film. Because aap jab kahani dekhenge to you'll realize ki yaar ye typical Bollywood masala film hai, but bachcho ke point of view. Like, I like that scene where you get angry and you come out, you know, it's in the trailer also, when you come out with like that intensity and anger. I was like, wow, Shreyas is playing an action hero now suddenly. But you did it brilliantly. So like, you know, so we... things change. Correct. So just before I wrap up, Shreyas, I want to ask you, how is your health? थोड़े महीने पहले आपने हम सबको शॉक दे दिए थे. आई वाज लाइक, ये सच में है कि कोई फेक न्यूज आ रही है?
पता नहीं, बिफोर इवन पुटिंग इट आउट मैंने खुद 10 बार कंफर्म किया है लोगों से. सो हाउ इज योर हेल्थ? आई डोंट नो, आई एम बेटर नाउ थैंक्स टू द ऑलमाइटी एंड थैंक्स टू एवरीबॉडीज गुड विशेस एंड ब्लेसिंग्स एंड प्रेयर्स. आई एम अ लिटिल बेटर, बट व्हाट आई एम हैप्पी अबाउट इज यू नो, सी समवन हैज टू गो थ्रू अ सर्टेन थिंग फॉर सम अदर पर्सन टू रियलाइज द इंपॉर्टेंस ऑफ दैट पर्टिकुलर थिंग. सो आई एम जस्ट ग्लैड दैट अ लॉट ऑफ माय फ्रेंड, लॉट ऑफ माय कजिन एंड लॉट ऑफ पीपल आई मीट ऑल्सो, यू नो, दे कम अप टू मी एंड टेल मी कि मतलब हमें डर तो लगा था बट उसके बाद हमने जाके इमिडिएटली चेकअप करा लिया, हमने जाके ये करा लिया, ये टेस्ट करा लिया. सो वी आर ट्राइंग टू बी अ लिटिल मोर केयरफुल अबाउट आवर, आई थिंक दैट इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट. यू नो, हेल्थ इज वेल्थ, विच अनफॉर्चुनेटली समटाइम्स यू रियलाइज आफ्टर एन एक्सीडेंट लाइक दिस, यू नो. बट अगर हेल्थ आपकी ठीक है तो सब ओके, तो उससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट और कोई चीज़ हो नहीं सकती. So guys, it was lovely chatting with you all. All the best for Love You Shankar and thank you so much for being with us. Thank you. Thank you. Lovely talking to you. Yeah.